Good morning, students. Today in English class, we will learn about the adjectives. Last week I have taught you about the pronoun and its kind, and today I am going to teach you about adjectives and its kind. What are adjectives? An adjective is a word that describes a noun or pronoun. An adjective is a word that describes a noun or pronoun. We can say that adjectives speak about the quality of a noun or pronoun. So, you know what we can say? We can say that adjectives speak about the quality of a noun or pronoun. Or you can say the describing words are called adjectives. Adjective किसे कहते हैं? यानी कि वे शब्द जो किसी noun या pronoun की विशेषता बताते हैं उसे adjective कहते हैं. यानी कि noun या pronoun की quality के बारे में बताने वाले शब्दों को adjective कहते हैं. Kinds of adjectives. Adjectives are of following types. Some adjectives tell about the size of people or things. There are some adjectives that tells about the size of people or things. For example, a high mountain, a tall building, a big man. In this sentence, for example, a high mountain. In this sentence, high, it is a adjective that is describing about mountain. A tall building. In this sentence, tall is adjective and building is noun about which it is describing. Next, some adjectives tells about the color of things. You know, all the colors are adjectives. All the colors are adjectives. So, some adjectives tell about the color of the things. For example, gray hair. What color of the hair is? Gray. So, gray is an adjective. Blue uniform. What is the color of the uniform? It is blue. So, blue is an adjective. Black shoes. What is the color of the shoes? It is black. So, black is an adjective. Next, some adjectives tell about the quality of people and things. There are some adjectives that describe the merits and demerits of people and things. For example, a beautiful woman, a small family, a hot drink, cold water, an old soldier, a strong man. These are the adjectives that tell the quality of people or things. Some adjectives tell what things are made of. Some adjectives tell what things are made of. For example, a clay pot. The pot is made of what material? It is made of clay. So, clay, pot, it is adjective. A paper bag. The bag is made of paper. So, paper bag. Paper bag, it is also a stone. Sorry, adjective. A stone wall, metal box, a glass door. In these sentences, what that is? They tells what the things are made of. Some adjectives tells about the origin. Some adjectives, there are some adjectives that tells the origin of things or people. For example, Spanish guitar. Guitar is made of
in which country it is originated? Spain. So Spain is bigger. The French flag. Flag belong to French. So French flag. Indian king. These are the adjectives that tells about the origin of the things. So you know क्या होता है, कुछ adjectives ऐसे होते हैं जो हमें क्या करते हैं, size के बारे में बताते हैं, जैसे कि high mountain, tall building, big man. कुछ adjectives क्या करते हैं, color show करते हैं, कुछ quality बताते हैं, कुछ ये बताते हैं कि वो किस चीज से बना हुआ है. सम हो एडजेक्टिव्स टेल्स अबाउट द साइज, सम शेप, एज, टाइम, पर्सनालिटी एटसेट्रा. नेक्स्ट इज द ऑर्डर ऑफ एडजेक्टिव. व्हाट विल बी द ऑर्डर ऑफ एडजेक्टिव इफ इन अ सेंटेंसेस देयर आर गिवन मोर देन टू आर थ्री एडजेक्टिव. मतलब क्या है, अगर एक ही सेंटेंस में कई एडजेक्टिव्स दिए गए हों तो किसको आप पहले यूज करोगे और किसको बाद में यूज करोगे. तो इसमें क्या है, ऑर्डर ऑफ एडजेक्टिव्स, कि एडजेक्टिव के ऑर्डर क्या होते हैं. द ऑर्डर ऑफ एडजेक्टिव, द ऑर्डर ऑफ एडजेक्टिव. ऑर्डर ऑफ एडजेक्टिव मतलब क्या है, यानी सेम सेंटेंस, एक ही सेंटेंस में एक से ज्यादा या कई एडजेक्टिव्स दिए हों तो उनका क्रम क्या होगा, उनका ऑर्डर क्या होगा. तो सबसे पहले किसको यूज करते हैं, अगर साइज दिया होता है तो पहले आता है साइज, साइज यूज करते हैं. इसके बाद क्वालिटी, क्वालिटी, क्वालिटी यूज करते हैं. फिर कलर, कलर का यूज करते हैं. इसके बाद आता है ओरिजिन, ओरिजिन. इसके बाद सब्सटेंस, ओरिजिन ऑफ द सब्सटेंस. तो इसका क्रम होता है क्या होगा, यानी कि सबसे पहले अगर सेंटेंस में साइज, क्वालिटी, कलर, ओरिजिन दिया हुआ है, मान लीजिए दो चीजें दी है, साइज दिया है और कलर दिया है. क्या कह दिया है, साइज और कलर से कहा जाए बिग रेड बॉल. तो बिग क्या है, इट इज साइज. उसके बाद क्वालिटीज में है नहीं क्या हो गया, फिर कलर आ गया रेड, यानी बी पहले साइज को यूज करेंगे, फिर कलर यूज करेंगे, फिर सब्सटेंस होगा. या जिसे भी कहा जाता है अ लार्ज इंडियन टेम्पल, अ लार्ज इंडियन टेम्पल. तो लार्ज इट इज साइज, इंडियन इट इज ओरिजिन. अब इसमें क्या था, साइज दिया हुआ था और क्या दिया था, ओरिजिन दिया. इसमें क्वालिटी और कलर नहीं है, तो क्रम यही होगा, पहले साइज, फिर क्वालिटी, फिर कलर, ओरिजिन, फिर सब्सटेंस. तो जो चीजें होती उसी क्रम में उसको, जिससे साइज को पहले लिखेंगे, फिर क्वालिटी होगा तो क्वालिटी, कलर होगा तो कलर, और ओरिजिन होगा तो इसीलिए क्या है, साइज और ओरिजिन दिया, फिर सब्सटेंस. तो किसी भी सेंटेंस में जो एडजेक्टिव्स के ऑर्डर होते हैं वे किस क्रम में होते हैं, समटाइम्स सेवरल एडजेक्टिव्स आर यूज्ड टू डिस्क्राइब अ सिंगल नाउन आर प्रोनाउन. क्या होता है कभी कभी, यानी किसी सिंगल नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करने के लिए बहुत एडजेक्टिव, कई एडजेक्टिव्स दिए होते हैं, तो उनके लिए क्या करते हैं, हम इस क्रम में का यूज करते हैं. फिर एग्जाम्पल्स में और क्या है, जैसे कि अभी लॉन्ग चाइनीज सिल्क रोड, या इसे अभी मान लीजिए कोई दिया है लॉन्ग सिल्क रोड.
चाइनीज। कितने हैं इसमें? अब इसमें आपको यूज करना है सेंटेंस को, यानी कि एडजेक्टिव्स को एक क्रम में यूज करना। सबसे पहले आप क्या यूज करोगे? सबसे पहले आएगा, सबसे पहले आएगा साइज। साइज क्या है? लॉन्ग, लॉन्ग। उसके बाद क्या यूज करोगे? साइज हो गया, क्वालिटी, फिर कलर, फिर ओरिजिन। अलॉन्ग क्या होगा फिर? अलॉन्ग चाइनीज। चाइनीज सिल्क रोड। तो लॉन्ग इट इज साइज, चाइनीज इट इज ओरिजिन, एंड सिल्क रोड इट इज सब्सटेंस। तो क्रम क्या होता है किसी भी सेंटेंसेस में? जो ऑर्डर ऑफ एडजेक्टिव्स होते हैं, यानी एडजेक्टिव्स का क्रम होता है। पहले क्या होता है उसका? सबसे पहले आप साइज यूज करते हैं, फिर क्वालिटी, फिर कलर, फिर ओरिजिन ऑफ द सब्सटेंस। सम एडजेक्टिव्स, एडजेक्टिव क्वालिटी समटाइम्स कम बिफोर द एडजेक्टिव ऑफ साइज। कभी कभी क्या होता है, जो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी होता है वो साइज के पहले उसका या ब्यूटीफुल लॉन्ग हेयर, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल लॉन्ग हेयर। समटाइम्स इट हैपन दैट द क्वालिटी ऑफ एडजेक्टिव इज यूज्ड बिफोर द साइज ऑफ द एडजेक्टिव। क्या होता है कभी कभी क्वांटिटी ऑफ एडजेक्टिव साइज से पहले यूज होता है। बट एडजेक्टिव ऑफ साइज ऑलवेज कम बिफोर एडजेक्टिव ऑफ कलर। लेकिन अगर कलर और साइज की हम बात करते हैं तो हमेशा क्या होता है, एडजेक्टिव ऑफ कलर जो होता है, एडजेक्टिव ऑफ साइज जो होता है वो क्या होता है? कलर से पहले ही होता है। जैसे कहा जाए ब्यूटीफुल लॉन्ग ब्लैक हेयर, ब्यूटीफुल लॉन्ग ब्लैक हेयर। क्या मतलब है कि अगर कलर और साइज की हम बात करते हैं तो जो साइज होता है वो हमेशा कलर से पहले यूज किया जाता है। इफ यू यूज एनी एडजेक्टिव और सब्सटेंस इट्स कम्स आफ्टर द कलर एडजेक्टिव। और क्या दिया, इफ यू यूज एनी एडजेक्टिव और सब्सटेंस इट कम्स आफ्टर द कलर ऑफ एडजेक्टिव। यानी कि एडजेक्टिव ऑफ सब्सटेंस जो होता है वह हमेशा कलर ऑफ एडजेक्टिव के बाद में होता है। अ ब्यूटीफुल लॉन्ग ब्लैक सिल्क ड्रेस फॉर एग्जाम्पल, अ ब्यूटीफुल लॉन्ग ब्लैक सिल्क ड्रेस। इन दिस सेंटेंस कलर क्या आया है? ब्लैक पहले आया है और सिल्क ड्रेस ये ओरिजिन जो है उसकी बाद में आती है सब्सटेंस। तो इसका क्रम होता है एडजेक्टिव्स का। तो एडजेक्टिव्स में आज बस इतना सा है। ओके, थैंक यू।